Welcome to the next discussion. Previously, in 8 episodes, I have discussed the statement of balance sheet as per Schedule 3, Part A or Part 1 of Indian Companies Act 2013. Now, the statement of profit and loss as per Schedule 3, Part 2 of Company Act 2013. Actually, look at here. This page will be sent to you for my own school students as page 10. And it may be considered as episode 9. Okay. You can remember that financial statement, your final account, financial statement, whatever we have prepared in class 11, that was income statement and position statement. Income statement was divided in two parts, that is trading account, through which gross profit or gross loss was calculated, and another was profit and loss account, through which net profit or net loss was calculated. And position statement means the balance sheet. Actually, all the business except company will prepare at the end of the financial year trading account, PL account and balance sheet. But only the company type of business, that company has to prepare the statement of balance sheet as per Schedule 3 of Part 1 of Company Act 2013, whatever discussed. And instead of trading account and profit and loss account, they have to prepare statement of profit and loss as per Schedule 3 of Part 2 Indian Companies Act 2013, whatever is being discussed right now. In this form, vertical form, the company has to prepare a statement of PL, not trading account, not profit and loss account. That is not the account, this is the statement. But you will see later on, gradually whatever discussed will be made, then you will see whatever items of trading and PL were coming, all those items are involved here. So one after another we like to start. Format is same as the statement of balance sheet, same format for the statement of profit and loss. You may give the serial number column, may not give. That is not hard and fast. It is given for 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 for understanding how the calculation is coming, for that only. First, you have to write the revenue from operation. Revenue from operation. This term is coming new. Actually, revenue from operation means the gross sale. Total jo sale hota hai company mein, usko bolte hai revenue from operation. Aur agar sales se phir kuch return hua hai, to wo sales return ko minus karke, wo revenue from operation nikala jata hai. Actually, revenue from operation will be calculated separately in the note to accounts. Here you see, note to accounts. Whatever you have prepared in the balance sheet, that the no item will be coming, only the heading and subheading. Like that here also, no item will be coming individually inside the statement of PL. Only the heading, subheading, these are the subheading of expense. One by one is coming. Revenue from operation you have to calculate here. Revenue from operation ke andar mein kya kya item aata hai? Revenue from sale of product. Product ko sale karke jo revenue aa rahe hai. Matlab sale karke jo paisa aa rahe hai. Usko bolte hai gross sales.
अगर सेल्स रिटर्न हुआ है तो उसको माइनस होगा, सेल्स रिटर्न माइनस करके जो अमाउंट आएगा उसके साथ और दो अमाउंट ऐड हो सकता है। अगर आपका क्वेश्चन में रहेगा या कंपनी का वैसा कोई टर्म रहेगा तब वो ऐड होगा, जैसे कि रेवेन्यू फ्रॉम सेल ऑफ सर्विस। अगर कंपनी सामान सेल किया उससे पैसा मिला और सेल के साथ अगर और कोई सर्विस दे रहे हैं, डेमोन्स्ट्रेशन सर्विस दे रहे हैं सामान का, हाउ टू यूज द प्रोडक्ट डेमोन्स्ट्रेशन सर्विस दे रहे हैं, उसके लिए कुछ अमाउंट ले रहे हैं कस्टमर से, तो वो भी यहाँ पे ऐड होगा बिकॉज दैट इज ऑल्सो कमिंग अमाउंट इन द डायरेक्ट फॉर्म। सो एक्चुअली रेवेन्यू फ्रॉम सेल, रेवेन्यू फ्रॉम सेल ऑफ सर्विस, रेवेन्यू फ्रॉम सेल ऑफ स्क्रैप, कोई स्क्रैप प्रोडक्ट है, कोई मशीन स्क्रैप हो गया उसको सेल करके अमाउंट आया तो वो भी आपका रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में आएगा। तो ये टोटल अमाउंट जो होगा, ये टोटल अमाउंट आ रहा है आपका रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, यहाँ पे आ रहे अमाउंट। अगर ये करेंट ईयर का हिसाब हो रहा है इस कॉलम में, प्रीवियस ईयर का हिसाब होता है इस कॉलम में। यू में पजल ऑल्सो दैट द वाई द बोथ द ईयर्स आर हियर, वाई द करेंट ईयर, वाई द प्रीवियस ईयर। कंपनी का जब भी फाइनल अकाउंट बनता है, स्टेटमेंट ऑफ पीएल, स्टेटमेंट ऑफ बैलेंस शीट, बोथ ईयर का बनता है ताकि प्रीवियस ईयर के साथ करेंट ईयर का कंपेयर कर सके। ये कंपेयर करना कितना जरूरी है, ये नेक्स्ट चैप्टर जब आएंगे हम लोग तब वहां पे देखोगे, एनालिसिस करना पड़ेगा, वहां पे सीखोगे आप। तो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन इज कमिंग फर्स्ट, उसके साथ ऐड हो रहा है अदर इनकम। अब अदर इनकम के अंदर क्या, अदर इनकम इज द हेडिंग, इसके अंदर में आइटम आएगा नेक्स्ट एपिसोड में, हम नेक्स्ट पेज जब भेजेंगे उसके बाद उसी पेज में उस डिस्कशन मिलेगा, नेक्स्ट एपिसोड में मिलेगा आपको अदर इनकम का डिस्कशन। अदर इनकम में आपको दिखाई देगा कि इनडायरेक्ट इनकम जो आ रहे, दैट मींस वी कैन एज्यूम कि ट्रेडिंग और पीएल मिला के ये स्टेटमेंट ऑफ पीएल है। तो ट्रेडिंग अकाउंट का क्रेडिट साइड में आप देखे थे कि ग्रॉस सेल्स आ रहे थे, सेल्स, वो सेल्स यहां पे आ गया रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन। और पीएल अकाउंट का क्रेडिट साइड में आप देखे थे कि इनडायरेक्ट इनकम आ रहे थे, वो इनडायरेक्ट इनकम सब आएगा अदर इनकम में। ये दोनों को ऐड करके आएगा आपका दैट इज टोटल रेवेन्यू, यहां पे ये वन ये टू, टोटल रेवेन्यू कैसे आया, वन प्लस टू करके आया, इसलिए यहां पे नंबरिंग करके आपको दिखाया गया। तो तीन नंबर में क्या हुआ, टोटल रेवेन्यू हुआ आपका कंपनी का। टोटल रेवेन्यू से लेस होता है एक्सपेंसेस। अब एक्सपेंस क्या क्या है, ये जो एक्सपेंस है सारे एक्सपेंस आपका हेडिंग है, ये हेडिंग के अंडर में आइटम सब स्लोली डिस्कशन होगा लेटर ऑन। फर्स्ट व्हाट एवर कमिंग द एक्सपेंस, कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम्ड, कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम्ड मींस जो रॉ मटेरियल्स को यूज कर रहे हैं उसको कंज्यूम कितना किया कंपनी, उसके लिए जो खर्चा हुआ, कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम एक एक्सपेंस है। परचेज ऑफ स्टॉक इन ट्रेड, स्टॉक इन ट्रेड को परचेज करने में कितना खर्चा हुआ, वो एक एक्सपेंस है। चेंज इन इन्वेंटरी, इन्वेंटरी में तीन चीज आता है, फिनिश्ड गुड्स, वर्क इन प्रोग्रेस, स्टॉक इन ट्रेड, रॉ मटेरियल्स जिसको बोलते हैं। तो ये तीनों चीज को इन्वेंटरी बोलते हैं। तो रॉ मटेरियल से कैसे चेंज हो रहा है, ओपनिंग रॉ मटेरियल स्टॉक ऑफ रॉ मटेरियल्स कितना था, क्लोजिंग स्टॉक ऑफ रॉ मटेरियल्स कितना है, ये ओपनिंग वर्क इन प्रोग्रेस कितना था, क्लोजिंग वर्क इन प्रोग्रेस कितना है, ओपनिंग फिनिश्ड गुड्स का अमाउंट कितना था, क्लोजिंग फिनिश्ड गुड्स क्या है। तो ये टॉपिक जब डिस्कशन होगा तब क्लियर होगा और ज्यादा डिटेल्स में आपको। तो ये चेंज इन इन्वेंटरीज इज ऑल्सो वन एक्सपेंसेस। एम्प्लॉयज बेनिफिट एक्सपेंस, एम्प्लॉयज को बेनिफिट देने के लिए ग्रेच्युटी हो जाते हैं, पेंशन हो जाते हैं, एम्प्लॉयज को सैलरी दिया जाता है। तो एम्प्लॉयज बेनिफिट एक्सपेंस आपका देखो, ऑल दीज एक्सपेंसेस आर कमिंग द डायरेक्ट एक्सपेंस इनडायरेक्ट एक्सपेंस मिला के यहाँ पे हो गया। परचेज देख रहे हो ना, हम लोग ट्रेडिंग अकाउंट का डेबिट में परचेज करते थे, तो ये परचेज हो गया आपका डायरेक्ट एक्सपेंस। तो सम इनडायरेक्ट एक्सपेंस आर कमिंग हियर, एम्प्लॉयज बेनिफिट एक्सपेंस, सैलरी वगैरह हो गया आपका इनडायरेक्ट एक्सपेंस। सो ट्रेडिंग और पीएल का डेबिट साइड में जो था वो सब इसी में इंक्लूडेड है, तब जाके ट्रेडिंग और पीएल के बदले में एक ही चीज बना के ये बनाया गया है। फिर आता है फिनांस कॉस्ट। फिनांस कॉस्ट मतलब कंपनी को फाइनेंस अरेंज करने के लिए जो कॉस्ट बियर करना पड़ता है, दैट इज
कंपनी फाइनेंस अरेंज करते हैं कहाँ से, सोर्स ऑफ फाइनेंस, इक्विटी शेयर यूज करके इशू करके, प्रेफरेंस शेयर इशू करके, डिवेंचर इशू करके लोन लेते हैं, कैपिटल अरेंज करते हैं। लेकिन वो सब कैपिटल और डिवेंचर इशू करके जो लोन अरेंज कर रहे हैं, वो अरेंज करने के लिए जो खर्चा हो रहा है, दैट इज कॉल्ड द फिनांस कॉस्ट। शेयर इशू एक्सपेंस हो सकता है, प्रॉस्पेक्टस इशू करने के लिए जो खर्चा हुआ वो हो सकता है, तो फिनांस कॉस्ट, इंटरेस्ट पे करता है, फाइनेंस अरेंज करने के लिए जो सब कॉस्ट बियर करना पड़ रहा है, दैट इज ऑल्सो द एक्सपेंस, वो भी यहाँ पे आ रहे हैं। डेप्रिसिएशन, पीएल अकाउंट का डेबिट में डालते थे डेप्रिसिएशन, वही डेप्रिसिएशन आ रहे हैं। और एक साथ में एक और वर्ड नया आ रहा है आपके सामने, अमोर्टाइजेशन एक्सपेंस। डेप्रिसिएशन और अमोर्टाइजेशन सेम चीज है, बट फिक्स्ड एसेट्स जो टेंजिबल है, मशीन, मटेरियल, फर्नीचर, बिल्डिंग, ये सब का वैल्यू जो घटता है उसको बोलता है डेप्रिसिएशन। लेकिन इंटेंजिबल एसेट जैसे कि गुडविल, पेटेंट्स, ये सब का वैल्यू जब घटता है, डिक्रीज इन वैल्यू ऑफ इंटेंजिबल फिक्स्ड एसेट सच एज गुडविल इज कॉल्ड द अमोर्टाइजेशन। तो वो अमोर्टाइजेशन और डेप्रिसिएशन दोनों ही इनडायरेक्ट लॉस के हिसाब से यहाँ पे माइनस होते हैं। और अदर एक्सपेंस, और अदर एक्सपेंस कुछ अगर होता है, जो अदर एक्सपेंस का लिस्ट आपको मिलेगा लेटर ऑन, तो वो अदर एक्सपेंस यहाँ पे आएगा। यहाँ से लेकर यहाँ तक टोटल जो एक्सपेंस हुआ, ये टोटल एक्सपेंस आ रहे हैं यहाँ पे आपको लिखा जा रहा है। यहाँ पे देखो टोटल एक्सपेंस, ये सबको ऐड करके यहाँ पे आया टोटल एक्सपेंस। कंपनी में टोटल रेवेन्यू कितना आया था, सपोज यहाँ पे 1,00,000 आया था, और टोटल एक्सपेंस सपोज यहाँ का अमाउंट, ये सब का अमाउंट जुड़ के सपोज यहाँ पे हो रहा है 60,000। तो टोटल एक्सपेंस हो गया आपका 60,000। तो 1,00,000 से 60,000 माइनस, इसलिए देखो 3 - 4, मतलब 3 मतलब टोटल रेवेन्यू, 4 टोटल एक्सपेंस, माइनस करके यहाँ पे कितना आ रहे, 40,000 आ रहे आपका। ये 40,000 होगा प्रॉफिट बिफोर टैक्स, इसके ऊपर गवर्नमेंट को टैक्स देना पड़ेगा। सपोज टैक्स का रेट क्या है, सपोज टैक्स का रेट है 30%, तो 40,000 के ऊपर 30% होगा तो 12,000 होगा, 12,000, तो 12,000 माइनस करके आएगा कितना आपका 28,000, दैट इज द प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। कंपनी को टैक्स देने के बाद प्रॉफिट हुआ है 28,000 करेंट ईयर में। एंड सेम प्रीवियस ईयर का जो स्टेटमेंट ऑफ पीएल बनाया गया था वहां पर भी यहां पे उसी प्रकार से रहेगा, तब जाके कंपनी प्रीवियस ईयर के साथ हर एक आइटम का करेंट ईयर का कंपेयर कर पाएगा। वो तो कंपेरिजन तो आएगा, नेक्स्ट चैप्टर में डिस्कशन होगा, बट नाउ यू आई थिंक यू हैव कॉपीड इट, अदरवाइज यू मेक इट कॉपी एंड मेन format, and in this way the statement of profit and loss is prepared by the company, and the revenue from operation means this is the rules to calculate the revenue from operation, and after revenue from operation, revenue from operation में भी और कुछ बोलना है हमको, next page में जा रहे हैं आपके पास, और उसके ऊपर भी base करके discussion होगा, explanation part आएगा मेरा next episode में, तो उसके लिए इंतजार कीजिए और इसको आप ready कीजिए अभी। Thank you.